चावल को अच्छी तरह धोकर साफ करें। पैन में घी गर्म करें, फिर चावल डालकर 2-3 मिनट के लिए भूनें। दूध डालें और उबाल आने दें, फिर धीमी आंच पर पकाएं और लगातार चलाते रहें। 30 मिनट के बाद चावल नरम हो जाएंगे तो चीनी डालें और 10-15 मिनट और पकाएं। बादाम, काजू, पिस्ता, किशमिश, इलायची पाउडर और केसर डालें। 2-3 मिनट और पकाएं, फिर गैस बंद कर दें। परोसने से पहले केसर और कटे हुए बादाम से सजाएं और खीर का आनंद लें। लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।